Hello kids, welcome back. This is your mentor Neetu. We are doing Mathematics Whirlwinds Class 7 by BrainRoot. So today we are doing Chapter 7, Properties of Triangles. So triangles, very interesting topic. So let us start. So first we are getting ready. We are seeing a beautiful picture, a bridge. Hum ek bridge dikhai de raha hai, jisme triangle ki shapes hain. Okay, so truss bridge are constructed using triangular shapes for good support. Triangles evenly distribute the weight without distributing the structure. Triangles यहाँ पे बनाई गई हैं क्योंकि जो triangles हैं वो equally weight distribute कर देती हैं. Okay, so in case of rectangular shapes, when force is applied, the structure flattens out. अगर हम यहाँ पे rectangle shape use करेंगे तो उसमें क्या होगा, जब भी हम फोर्स अप्लाई करेंगे तो वो फ्लैट हो जाएगी जो स्ट्रक्चर हम बनाना चाहते हैं. सो ट्रायंगल्स आर वन ऑफ द बेस्ट शेप्स फॉर डिस्ट्रीब्यूटिंग वेट बिकॉज दे टेक फोर्स फ्रॉम अ सिंगल पॉइंट एंड डिस्ट्रीब्यूट इट्स अक्रॉस अ वाइड बेस. एक पॉइंट से उस पर फोर्स लगता है और वो बेस पे इक्वली डिवाइड हो जाता है. तो आप देखेंगे जो ब्रिज में यूज हो रही है वो ट्रायंगल शेप्स यूज हो रही हैं, राइट. सो लुक एट द पिक्चर ऑफ अ ब्रिज शोन अबव. हियर ट्रायंगल्स आर यूज्ड टू मेक द ब्रिज. व्हाट कैन यू से अबाउट द मेजर्स ऑफ द एंगल्स ऑफ द ट्रायंगल्स यूज्ड. एंड वन क्वेश्चन इज ओवर हियर, हाउ कैन यू क्लासिफाई ट्रायंगल्स ऑन द बेसिस ऑफ एंगल्स एंड साइड्स. एंगल्स और साइड्स के अकॉर्डिंग हम ट्रायंगल को कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं, तो इस सब के बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में. सो लेट अस स्टार्ट. इंट्रोडक्शन. अ ट्रायंगल इज अ क्लोज फिगर फॉर्म बाय थ्री लाइन सेगमेंट्स. एक क्लोज्ड फिगर जो थ्री लाइन सेगमेंट से बने, राइट. सो इट इज डिनोटेड बाय सिंबल ट्रायंगल. इसका सिंबल है जैसे स्मॉल ट्रायंगल बना देंगे. नाउ इन दिस फिगर 7.1 लाइन सेगमेंट्स पी क्यू पी आर एंड क्यू आर दीज फॉर्म अ क्लोज्ड फिगर. सो दिस इज कॉल्ड अ ट्रायंगल और इसका नाम क्या हम रख देंगे, ट्रायंगल पी क्यू आर. ओके, व्हाट इज दिस ट्रायंगल पी क्यू आर. The line segments forming a triangle are called the three sides, and here you can see PQ, QR and RP are the three sides. जो lines triangle बनाती हैं उनको हम बोलते हैं sides of the triangle. Okay, I hope it's clear to you. You have done in your previous class also. Now, the point where any two of the three line segments of a triangle intersect is called the vertex. जहाँ पे कोई भी two sides meet करेंगी triangle की उसको हम बोलेंगे vertex. तो three sides meet कर रही हैं three points पे तो इनको हम बोल देंगे vertices. So PQR are the three vertices of triangle PQR. Okay, इसके three vertices हैं और three ही angles हैं. Angles कब बनता है, जब two sides या two lines या two rays meet करती हैं एक point पे तो we get one angle. So here we are getting three angles. तो एक triangle की three sides होती हैं, three vertices होते हैं and three angles, right? तो angle P, angle Q and angle R are the three angles. Now be sure, a triangle is a three-sided closed figure formed by three line segments. The three sides and the three angles are the six parts or elements of the triangle. हम इन्हें क्या बोलेंगे, elements या फिर parts of the triangle. Okay? Now one information is given over here. Any two points say P and Q in the interior of a triangle form a line segment PQ that will entirely lie in the interior of the triangle. अभी हम इसके बारे में बाद में बात करते हैं. So let us see
इंटीरियर एंड एक्सटीरियर ऑफ अ ट्रायंगल. अभी हमने ट्रायंगल की बात की है, अब हम बात करते हैं इंटीरियर एंड एक्सटीरियर. इंटीरियर मीन्स जो अंदर होगा, दैट इज इंटीरियर, एंड एक्सटीरियर मीन्स जो बाहर. सो लुक एट दिस ट्रायंगल पी क्यू आर. यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट्स दिख रहे हैं. सो हेयर एक्स लाइज इनसाइड द ट्रायंगल एंड वाई इज आउटसाइड द ट्रायंगल एंड जी इज ऑन द ट्रायंगल. ओके, सो पी क्यू आर एंड जी. सो वी कैन सी दीज पॉइंट्स P, Q, R and Z. These points are on the triangle. X is inside, Y is outside. So we see that a triangle divides the plane on which it is drawn into three parts. Means points that lie inside the triangle. Means जो अंदर होंगे वो interior. वो क्या बनाएंगे? Interior of triangle. Okay? And the points that lie outside the triangle are in the part of the plane called the exterior. जो बाहर होंगे वो क्या बनाएंगे? Exterior part of the triangle. And points that lie on the triangle form the boundary. और जो points triangle के ऊपर होंगे वो क्या बनाएंगे? Boundary or triangle itself. Okay, I hope it's clear to you. Now be sure the boundary and the interior of the triangle form the triangular region. अगर हम triangular region की बात करेंगे तो उसमें हम consider करेंगे triangle का interior part और उसकी boundary. Now let us see one figure over here. यहाँ पे एक figure हमें दिखाई दे रही है. You can see ABC is a triangle and two points X1 and X2 in the triangle. And Y1 and Y2 are outside. So X1, X2 that lie in the interior. When you join X1 and X2, अगर आप इन दोनों को join करोगे तो वो जो line है वो अंदर ही lie करेगी, वो अंदर ही आएगी triangle के. Okay? So line segment joining all such points in the triangular region will lie wholly within the triangular region. यानी कोई भी ऐसे पॉइंट, इंटीरियर पॉइंट्स को अगर आप ज्वाइन करोगे तो वो अंदर ही आएंगे, वो लाइंस जो हैं वो अंदर ही आएंगी, राइट? और अगर हम कोई एक्सटीरियर पॉइंट लेते हैं, जैसे Y1 और Y2 लिया है, हाउएवर लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग पॉइंट इन द एक्सटीरियर, फॉर एग्जांपल Y1, Y2, दैट नीड नॉट होली लाई इन द एक्सटीरियर. अब Y1 और Y2 बाहर हैं, बट जब हमने लाइन ज्वाइन की तो वो पूरी की पूरी बाहर नहीं है, कुछ पार्ट उसका अंदर भी है, राइट? तो जो इंटीरियर पॉइंट्स होंगे उनको ज्वाइन करने पे जो लाइन आएगी वो तो अंदर ही आएगी, लेकिन जो एक्सटीरियर पॉइंट्स होंगे उनको ज्वाइन करने पर जो लाइन आएगी वो पूरी बाहर नहीं होगी, उसका कुछ पार्ट अंदर भी होगा. Now types of triangles. Triangles can be grouped into different types by the kinds of sides or angles. हम triangles को different type में classify करेंगे according to sides and according to angles. First हम देखते हैं classification of triangles on the basis of sides. पहले हम देखते हैं sides के basis पे triangles के कौन कौन से types हैं. The first one is equilateral triangle. A triangle in which all the sides are equal. जब किसी triangle की all sides equal होती हैं उसको हम बोलते हैं equilateral triangle. The second is isosceles. When two sides of any triangle equal. जब हम कोई दो sides equal लेते हैं तो उसको हम बोलते हैं an isosceles triangle. Right? And the third one is scalene. Scalene means when all the sides are different, then it is said to be a scalene triangle. Okay? This is clear to you? Now, next is classification of triangles on the basis of angles. अब हम बात करते हैं angles के basis पे. The first is acute angle triangle. You know acute angle? It means less than 90 degree, more than 0 degree. तो अगर किसी triangle के all angles are acute,
यानी लेस देन 90 डिग्री है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, दैट ट्रायंगल इज एक्यूट एंगल ट्रायंगल. एंड द सेकेंड वन इज राइट एंगल. राइट एंगल मीन्स राइट एंगल क्या होता है, 90 डिग्री. अगर किसी एक ट्रायंगल में एनी वन एंगल इज 90 और एक ही एंगल 90 होगा, टू एंगल्स कांट बी 90, क्योंकि थ्री एंगल्स का सम क्या होता है, 180. सो अ ट्रायंगल इन विच वन एंगल इज अ राइट एंगल मीन्स 90 डिग्री, तो वो क्या बन जाएगी हमारी, राइट एंगल ट्रायंगल. ओके, एंड द साइड अपोजिट द राइट एंगल इज कॉल्ड द हाइपोटन्यूज. उस ट्रायंगल की एक स्पेशल बात ये है कि उसमें 90 डिग्री एंगल जो है उसके सामने वाली साइड, उसको हम क्या बोल देंगे, हाइपोटन्यूज. वन इज बेस एंड अदर इज परपेंडिकुलर. इसके बारे में भी आप पढ़ेंगे जब हम पाइथागोरस करेंगे. ओके, अभी फिलहाल इतना ही. इफ वन एंगल इज 90 डिग्री, दैट इज द राइट एंगल ट्रायंगल. सो द नेक्स्ट इज ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल. ऑब्ट्यूज मींस मोर देन 90 एंड लेस देन 180. सो अगर एक एंगल और एक ही एंगल होगा ऑब्ट्यूज, टू एंगल्स कांट बी ऑब्ट्यूज. सो इन विच वन एंगल इज ऑब्ट्यूज, दैट इज ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल. तो आप ट्रायंगल को देख के जज कर सकते हैं कि वो किस टाइप की है, साइड्स के अकॉर्डिंग एंड एंगल्स के अकॉर्डिंग. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट इक्विलेटरल ट्रायंगल्स आर इक्वी एंगुलर. इक्विलेटरल ट्रायंगल्स क्या होती हैं, जिसमें थ्री साइड्स इक्वल हो, ऑल द साइड्स आर इक्वल. व्हेन ऑल द साइड्स आर इक्वल, तो उसके एंगल भी क्या है, ऑल आर इक्वल एंड ऑल एंगल्स इक्वल टू 60 डिग्री. ईच एंगल इज 60 डिग्री. इक्वी एंगुलर का मतलब क्या है, इक्वल एंगल. सो मेजर द साइड्स ऑफ ट्रायंगल ए बी सी, दे आर इक्वल, हेंस द ट्रायंगल इज इक्विलेटरल. और जब हम उसके एंगल्स को मेजर करेंगे तो ईच एंगल इज 60 डिग्री. सो नाउ ड्रॉ अदर इक्विलेटरल ट्रायंगल. यू विल फाइंड दैट इन एवरी केस देयर एंगल मेजर 60 डिग्री. आप कोई भी इक्विलेटरल ट्रायंगल लेंगे, उसका हर एक एंगल कितना होगा, 60 डिग्री. सो देयरफॉर ऑल द एंगल्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल आर इक्वल विद ईच एंगल 60 डिग्री. सो दिस इज इक्विलेटरल ट्रायंगल. फाइन. सो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, ये तो है हमारी आइसोसेलेस, जिसमें टू साइड्स इक्वल होती हैं. हेयर दे आर शोइंग आइसोसेलेस, दिस इज ऑल्सो आइसोसेलेस. ओके, नाउ इन फॉरबिट द स्टडी ऑफ द रिलेशनशिप बिटवीन द साइड्स एंड एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल इज नोन एज ट्रिग्नोमेट्री. जब हम साइड्स और एंगल्स के बीच के रिलेशन की बात करते हैं तो उसको हम बोलते हैं ट्रिग्नोमेट्री. ये आप करेंगे हायर क्लासेस में, नाइन्थ क्लास में. ओके, नाउ आइसोसेलेस ट्रायंगल हैव इक्वल एंगल्स अपोजिट इक्वल साइड्स. अभी हमने बात की थी इक्विलेटरल ट्रायंगल की, जिसमें ईच एंगल इज इक्वल टू 60 डिग्री. आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, आइसोसेलेस में टू साइड्स इक्वल. ओके, और एंगल्स तो थ्री ही है बिकॉज इट्स अ ट्रायंगल. जब जो टू साइड्स इक्वल हैं उनके अपोजिट एंगल्स, लेट इट बी एक्स एक्स, दोज आर ऑल्सो इक्वल. सो कोई भी आइसोसेलेस ट्रायंगल है, उसके जो अपोजिट एंगल्स होंगे इक्वल साइड्स के, दोज आर इक्वल. अभी आई हैव शोन यू आइसोसेलेस ट्रायंगल. ऑल थ्री ट्रायंगल्स गिवन अबव आर आइसोसेलेस. इन ईच ऑफ दीज मेजर द एंगल्स, यू विल फाइंड दैट इन एन आइसोसेलेस ट्रायंगल एंगल्स अपोजिट टू द इक्वल साइड्स आर इक्वल. So angles opposite to the equal sides are equal, right? Now be sure scalene triangles have no equal angles. कोई भी scalene triangle होगी उसमें कोई भी equal angle नहीं होगा. Now check yourself. Take three collinear points, points that lie on the same straight line like ABC on a page in your notebook. You can take three points in one line.
So can you draw a triangle by joining these three points? No, that is not possible. Second one, take three non-collinear points, means जो तीनों एक ही line में ना हो, P, Q, R ले लो, okay? Then can you draw a triangle by joining these points? Yes, you can draw a triangle, right? Now concept highlights. A triangle is a three-sided closed figure formed by three line segments. The three sides and the three angles are the six parts or elements. On the basis of the length of the sides, a triangle is equilateral if all the sides are equal. It is an isosceles if two sides are equal, and scalene if all sides are different. Now come to exercise 7.1, question number 1. Name the elements of the following triangle, means आपने क्या करना है, इनकी sides के name, okay, and angles name, like sides AB, BC and CA, okay, and angle A, angle B, angle C. Now the second one, name the points in the figure. One figure is given over here. So find the points in the interior, जो अंदर है, T and Q. Exterior में U and P. And on the triangle A, R, B, V, C. Okay? So similarly, you can try remaining question. Like the fourth one, measure of the three angles of triangle are given. Classify the triangles as acute, obtuse और राइट एंगल ट्राइंगल. तो आपने एंगल्स को देखना है और बताना है कि ट्राइंगल किस टाइप की है. जैसे सी पार्ट है, सी पार्ट में 60, 30, 90, तो वन एंगल इज 90, तो ये क्या बन जाएगी हमारी राइट एंगल ट्राइंगल. ओके, और यहाँ पर 33, 66, 81 ऑल आर एक्यूट, सो दिस इज एन एक्यूट एंगल ट्राइंगल. ठीक है, बी पार्ट में देखो 92, 38, 50, वन एंगल इज मोर देन 90, तो ये क्या बन जाएगा हमारा ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल. ओके, सिमिलरली फिफ्थ क्वेश्चन, मेजर द थ्री साइड्स ऑफ ट्रायंगल आर गिवन, क्लासिफाई देम एज इक्विलेटरल, आइसोसेलेस और स्केलिन. इन थ्री साइड्स को देख के आपको बताना है दिस इज विच टाइप. लाइक B part 8, 6 and 8, two sides equal hain, so this is an isosceles. C may be 3, 3, 5, this is an isosceles triangle. Okay, D mein kya hai, all sides are same, 5.5 each, so this is an equilateral. So these are very simple question, you can go through these. So now properties of triangle. Ab hum baat karte hain triangle ki kuch properties ki. Theorem 1, the sum of all angles of a triangle is 180 degree. ये एक property है कि जितने भी three angles होंगे triangle के, उनका sum क्या होता है, 180 degree. अब इसको हम show कैसे करें, prove कैसे करें. So given, what is given? A triangle PQR, suppose हमें एक triangle given है PQR. Okay, हमने इसके angle mark कर दिए 1, 2 and 3. राइट, हमें प्रूफ क्या करना है, इन तीनों एंगल का सम कितना है 180 डिग्री, यानी एंगल पी प्लस एंगल क्यू प्लस एंगल आर इक्वल्स टू 180 डिग्री. तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम अपने आप अपनी तरफ से एक कंस्ट्रक्शन करेंगे. जो हम खुद करते हैं उसको हम लिखते हैं कंस्ट्रक्शन. जब भी थ्योरम गिवन है आपके पास, कोई थ्योरम आपको प्रूफ करनी है, तो फर्स्ट यू विल राइट गिवन, जो कुछ आपको गिवन है. देन सेकेंड पॉइंट यू विल राइट टू प्रूफ, जो आपको प्रूफ करना है. अगर कुछ कंस्ट्रक्शन हमें कुछ अपनी तरफ से करना है ऐड, तो उसको हम ऐड करेंगे कंस्ट्रक्शन में. एंड देन प्रूफ, प्रूफ मीन्स हम शो करेंगे कि कैसे. राइट, सो कंस्ट्रक्शन में हमने क्या किया, ड्रॉ एम आर, हमने एक लाइन ले ली एम आर जो किसके पैरेलल जा रही है, पी क्यू के. राइट, ओके, और यहां पे हमने क्यू आर को एस तक प्रोड्यूस कर दिया. नाउ प्रूफ, वी नो दैट सम ऑफ ऑल एंगल्स फॉर्म्ड एट अ गिवन पॉइंट ऑन द लाइन इज 180 डिग्री. जब आपने यहाँ पे लाइन ड्रॉ की, तो यहाँ पे भी एक एंगल आ गया, इनको हमने मार्क कर दिया 4 एंड 5.
ओके, वी नो ये तीनों एंगल जो है एक लाइन के ऊपर है, तो इनका सम कितना हो जाएगा 180 डिग्री। अब आप देखो ये लाइंस हमने पैरेलल ली हैं, ऐसे आ रही हैं पैरेलल लाइंस, और ये ट्रांसवर्सल आ गया, तो ये और ये एंगल क्या बन गए हमारे, ऑल्टरनेट। सो एंगल 3 इक्वल्स टू एंगल 4 ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। ओके, ऐसे ही 1 इक्वल टू 5, ये क्या बन गए हमारे, कॉरस्पॉन्डिंग। तो 1 इक्वल टू 5 दैट इज कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर 4 की जगह हम लिख देंगे 3 और 5 की जगह हम लिख देंगे 1। सो 2 + 3 + 1 ये बन जाएगा हमारा 180 डिग्री, यानी P + Q + R हमारा बन जाएगा 180 डिग्री। सो इस थ्योरम को प्रूव करने के लिए हमने क्या किया, कंस्ट्रक्शन की, हमने एक लाइन ले ली विच इज़ पैरेलल टू वन साइड ऑफ दिस ट्रायंगल, और फिर हमने इसमें ट्रांसवर्सल और पैरेलल लाइंस वाला कॉन्सेप्ट यूज़ किया, यानी ऑल्टरनेट एंगल्स एंड कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, राइट। तो जब आप इसको लिख के प्रैक्टिस करेंगे इट वुड बी क्लियर टू यू। आपको थ्योरम में प्रूफ में हर एक स्टेटमेंट का यू हैव टू गिव द रीज़न, विदाउट रीज़न योर मार्क्स वुड बी डिडक्टेड। ओके, सो आई होप इट्स क्लियर टू यू। नाउ देर इज़ वन ग्रुप एक्टिविटी लाइक सम ऑफ एंगल्स, हमने क्या किया, ड्रॉ ट्रायंगल ABC, एक ट्रायंगल ड्रॉ की, उसके एंगल्स मार्क कर दिए ABC, टीयर इट इंटू 3 pieces एज शोन, हमने कट कर दिए उनको पार्ट्स में, देन ड्रॉ अ स्ट्रेट लाइन PQ, हमने एक लाइन ड्रॉ की और उसके ऊपर ABC हमने स्टिक कर दिए। तो आप देखोगे ये जो बनेगा इनका सम कितना बनेगा, 180 डिग्री। यू विल नोटिस दैट द 3 angles जॉइन टुगेदर टू मेक अ स्ट्रेट एंगल POQ। ओके, तो हम इस एक्टिविटी को कर सकते हैं। सो दैट्स व्हाई द सम ऑफ 3 angles ऑफ अ ट्रायंगल इज ऑलवेज इक्वल टू 180 और 2 right angles। 2 right angle का मतलब क्या होता है, 2 × 90 मीन्स 180 डिग्री। नाउ एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी, अभी हमने बात की थी इंटीरियर एंगल्स के सम की, अब हम बात करते हैं एक्सटीरियर एंगल की। इफ अ साइड ऑफ अ ट्रायंगल इज प्रोड्यूस्ड, जैसे कि नाम है एक्सटीरियर, मीन्स वो एंगल बाहर बनेगा ट्रायंगल के, अगर हम कोई एक साइड प्रोड्यूस कर देते हैं ट्रायंगल की तो क्या होता है, एक्सटीरियर एंगल बन जाता है, और वो एंगल क्या होगा, द एक्सटीरियर एंगल सो फॉर्म्ड इज इक्वल टू सम ऑफ इंटीरियर अपोजिट एंगल। आप देखो ये ट्रायंगल ABC है, हमने BC को प्रोड्यूस कर दिया, तो यहाँ पे एक एंगल बन गया, लेट इट बी 4, ये हमने 1, 2, 3 ले लिए, तो जो 4 है वो क्या होगा, इन दोनों के सम के इक्वल, 4 = 1 + 2 इंटीरियर अपोजिट, अपने साथ वाले एंगल के साथ तो वो 180 बनाएगा, लेकिन बाकी एंगल्स के सम के इक्वल होगा। सो हाउ टू शो इट, लेट ABC बी ए ट्रायंगल इन विच द साइड BC इज प्रोड्यूस टू D, तो हमारे पास क्या बन गया, एंगल ACD, ओके, दिस इज द एक्सटीरियर एंगल एंड दीज आर द इंटीरियर अपोजिट एंगल। अब हमें पता है कि 1 + 2 + 3 तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। ओके, और 3 और 4 जो हैं वो क्या हैं, ऑन अ स्ट्रेट लाइन, दे आर एडजेसेंट, सो देयर सम इज ऑल्सो 180 डिग्री। ओके, तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों इक्वल है, 1 + 2 + 3 = 3 + 4, तो यहाँ पे +3 + 3 बोथ साइड है, हम इसको कैंसिल कर सकते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 1 + 2 = 4। दैट्स व्हाई एक्सटीरियर एंगल इज ऑलवेज इक्वल टू सम ऑफ द इंटीरियर अपोजिट एंगल। फाइन, इट्स वेरी इजी। पहले आप स्टेटमेंट लेंगे 1 + 2 + 3 = 180,
फिर आप लेंगे 3 + 4 = 180, दोनों 180 के इक्वल हैं, इसका मतलब ये दोनों साइड इक्वल है, राइट? फिर हम क्या करेंगे, इसमें 3 दोनों साइड्स कट कर देंगे, तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्सटीरियर एंगल इज इक्वल टू सम ऑफ इंटीरियर अपोजिट एंगल. इट ऑल्सो फॉलोज दैट द एक्सटीरियर एंगल ऑफ अ ट्रायंगल इज ग्रेटर देन ईदर ऑफ द टू इंटीरियर अपोजिट एंगल्स. तो इससे ये क्लियर हो गया कि जो भी एक्सटीरियर एंगल बनेगा वो दोनों इंटीरियर अपोजिट एंगल से बड़ा होगा, राइट? सो नाउ लेंथ ऑफ साइड्स, ड्रॉ अ ट्रायंगल एबीसी. कोई एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करो, उसकी तीनों साइड्स को मेजर करो. सपोज आपने यहाँ पे उनके मेजरमेंट, सपोज ट्रायंगल एबीसी है, ए बी बी सी ए सी, हमने मेजरमेंट लिख दिया. फिर हमने क्या किया, एनी टू साइड्स वी कैन ऐड, बी सी प्लस ए सी और ए बी प्लस ए सी एंड ए बी प्लस बी सी. यहाँ पर ए बी है तो हमने बाकी दोनों साइड को ऐड कर दिया, बी सी है तो हमने अदर टू साइड्स को ऐड कर दिया, ए सी है तो ए बी और बी सी को ऐड कर दिया. तो आप देखेंगे जो सम ऑफ टू साइड्स आएगा वो क्या होगा, ग्रेटर देन बी सी प्लस ए सी का जो सम होगा वो ए बी से बड़ा होगा. द सम ऑफ एनी टू साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल इज ऑलवेज ग्रेटर देन द थर्ड साइड. ओके, आप कोई भी दो साइड का सम लोगे वो थर्ड साइड से बिगर आएगा, राइट? नाउ सम एग्जांपल्स गिवन ओवर हियर. एग्जांपल 1, द एंगल्स ऑफ अ ट्रायंगल आर इन द रेशियो 1:2:3, फाइंड द एंगल्स. जब भी हमें कुछ रेशियो में गिवन होता है तो उसको हम एक सेम वेरिएबल में एज्यूम कर लेते हैं. सो लेट द एंगल्स बी एक्स, 2x एंड 3x, और हमें पता है इन तीनों का सम कितना होगा, 180. तो हम इक्वेशन बना लेंगे, x प्लस 2x प्लस 3x इक्वल्स टू 180, यानी 6x इक्वल्स टू 180, सो x इक्वल्स टू 30. तो 2x आ जाएगा 60 एंड 3x आ जाएगा हमारा 90. x की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, 2x का मतलब क्या है, 2 × 30, ओके? एंड 3x का मतलब क्या है, 3 × 30, दैट इज 90. तो तीनों एंगल आ जाएंगे, वेरी सिंपल. नाउ एग्जांपल 2, इन एन आइसोसेलेस ट्रायंगल वन ऑफ द एंगल इज 120, फाइंड द अदर टू एंगल्स. एक एंगल 120 है, बाकी दोनों एंगल्स फाइंड करने हैं. एज आई टोल्ड यू, आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होते हैं, टू एंगल्स आर इक्वल. अब 120 और 120 तो दो एंगल पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब दिस इज द थर्ड एंगल. ओके, सो हम इक्वल एंगल हमें नहीं गिवन, सो व्हाट टू डू, हम उसको मान लेंगे एक्स. लेट द इक्वल एंगल बी एक्स, क्योंकि 120 ओनली वन एंगल इज पॉसिबल, अदर एंगल कांट बी 120. एज आई टोल्ड यू, किसी भी ट्रायंगल में सिर्फ एक एंगल ही ऑब्ट्यूज होगा, तो हम इक्वल एंगल इज एक्स. तो x प्लस 120 इक्वल्स टू 180, ये इक्वेशन आ जाएगी हमारे पास, और इसको हम सॉल्व कर लेंगे, 2x प्लस 120 इक्वल्स टू 180, 2x प्लस 120 इक्वल्स टू 180, सो 2x इक्वल्स टू 60, तो x आ जाएगा हमारे पास 30. तो एंगल्स क्या आ जाएंगे, 30, 30 एंड 120. ओके, आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ कम टू एग्जांपल 3, इन अ ट्रायंगल PQR, एंगल P इज 30, Q इज 45, फाइंड एंगल R. दो एंगल्स पता है हमें, थर्ड एंगल फाइंड कर लेंगे, और हमें बताना है व्हाट काइंड ऑफ ट्रायंगल इज इट. तो पहले हम एंगल फाइंड करेंगे R, P प्लस Q प्लस R 180, सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज. R क्या होगा हमारे पास, 180 माइनस 75 यानी 105. तो एक एंगल हमारे पास आ गया ऑब्ट्यूज, तो ये ट्रायंगल क्या बन गई, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल, राइट? नाउ फोर्थ एग्जांपल, इन दिस ट्रायंगल फिगर गिवन है आपके पास ABC, द साइड्स ABBC एंड CA हैव बीन प्रोड्यूस्ड टू EFG रिस्पेक्टिवली. BC को प्रोड्यूस कर दिया, AC को प्रोड्यूस कर दिया,
ए बी को प्रोड्यूस कर दिया, तो हमारे पास क्या बन गए, एक्सटीरियर एंगल, राइट। सो फाइंड द सम ऑफ थ्री एक्सटीरियर एंगल्स, तो हमें इन तीनों एंगल्स का सम फाइंड करना है। तो एज यू नो एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी क्या कहती है, कोई भी एक्सटीरियर एंगल जो होगा वो अपने इंटीरियर अपोजिट एंगल्स के सम के इक्वल होगा। सो फर्स्ट वी आर टेकिंग एंगल सी बी ई, सी बी ई ये वाला एंगल, ये जो है किसके इक्वल है, ए और सी के, यानी बी ए सी प्लस ए सी बी। सिमिलरली एंगल ए सी एफ, ये एंगल किसके इक्वल होगा, ए और बी के, ए बी सी प्लस बी ए सी। एंड देन एक्सटीरियर एंगल बी ए जी किसके इक्वल होगा, बी और सी के, एंगल ए बी सी प्लस एंगल ए सी बी। हम क्या करेंगे, तीनों इक्वेशन को 1, 2 and 3 तीनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे, तो ये वाली साइड इधर ऐड हो जाएगी, इधर आ जाएगा एक्सटीरियर एंगल का सम, ओके, और यहाँ पे आ जाएंगे ये 6 एंगल्स, राइट, यानी ट्वाइस ऑफ एंगल ए, ट्वाइस ऑफ एंगल बी, ट्वाइस ऑफ एंगल सी। और हमें पता है कि ए प्लस बी प्लस सी का सम कितना है, 180, बिकॉज दीज आर द एंगल्स ऑफ ट्रायंगल, तो सम कितना आ जाएगा, 360 डिग्री। आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इसको आप 1, 2 और 3 एज्यूम कर लो, ओके, और इसको आप लेट इट बी 4, 5 and 6। सो एंगल 4 इक्वल्स टू 1 plus 2, देन एंगल 5 इक्वल्स टू, एंगल 4 इक्वल्स टू 1 plus 3, एंगल 5 इक्वल्स टू 1 plus 2, एंड एंगल 6 इक्वल्स टू एंगल 2 plus 3। तो आप इन तीनों को ऐड करेंगे, दीज आर एक्सटीरियर एंगल, और यहाँ पे क्या आएगा, ट्वाइस ऑफ एंगल 1, ट्वाइस ऑफ एंगल 2, ट्वाइस ऑफ एंगल 3, यानी डबल ऑफ 180, दैट इज 360। तो आप चाहे उसको नेमिंग से करो, चाहे आप कोई भी एज्यूम कर लो, इट्स अप टू यू, नो प्रॉब्लम। नाउ एग्जाम्पल 5, फाइंड द सम ऑफ द 4 एंगल्स ऑफ द क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी। अब हमारे पास एक क्वाड्रिलेटरल है, क्वाड्रिलेटरल मीन्स 4-sided figure, जिसकी 4 sides होती हैं, और हमेशा याद रखना एक क्वाड्रिलेटरल में 2 triangles पॉसिबल हैं बाय 1 diagonal, जैसे ए सी डायगनल है, तो यहाँ पे दीज आर द 2 triangles। हमें इन एंगल्स का सम फाइंड करना है, तो हमने क्या किया, इसको एक डायगनल लेके 2 triangles में डिवाइड कर दिया, राइट। सो व्हाट टू डू, अब हमारे पास 2 triangle बन गई ए बी सी, लेट दिस एंगल 1, दिस एंगल 2, दिस एंगल 3, 4, 5, 6, ऐसे मैंने एंगल एज्यूम कर लिए। तो ए बी सी में क्या आएगा, 1 plus 2 plus 3, 1 plus 2 plus 3 इक्वल्स टू 180, ऐसे ही 4 plus 5 plus 6 इक्वल्स टू 180, ओके। और फिर हम क्या करेंगे, एंगल्स को ऐड कर देंगे और इधर ऐड कर देंगे, तो ये सम आ जाएगा हमारा 360। इन्होंने नेमिंग से किया है, सो आई होप इट्स क्लियर टू यू। आपने क्या करना है, 1 by 1 ट्रायंगल चूज करनी है, जैसे ए बी सी चूज किया, इसके एंगल्स का सम 180, फिर ट्रायंगल ए डी सी, इसके एंगल का सम 180, अब सबको ऐड कर दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, सम ऑफ द एंगल्स ऑफ क्वाड्रिलेटरल, दैट इज 360 डिग्री, राइट। नाउ कॉन्सेप्ट हाईलाइट्स, ऑन द बेसिस ऑफ द मेजर ऑफ इट्स एंगल, अ ट्रायंगल इज एक्यूट एंगल इफ ऑल एंगल्स आर एक्यूट, राइट एंगल इफ 1 angle इज 90 डिग्री, ऑब्ट्यूज इफ 1 angle इज ऑब्ट्यूज। All angles of an equilateral triangle measure 60 degree, and in an isosceles triangle, angle opposite to the equal sides are equal. Sum of 3 angles of a triangle is always 180 degree. Now, exercise 7.2, based on these examples, so you can try these questions
Like the fourth question, if two angles of a triangle are equal and the third angle is 50, find the two angles. तो टू एंगल्स इक्वल है उसको हमने x x मान लिया और थर्ड एंगल हमारा 50 है, इनका सम कितना हो जाएगा 180. तो 2x equals to 180 minus 50 यानी 130. तो आप x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, दैट इज 65. ओके, नाउ कम टू फिफ्थ क्वेश्चन. फाइंड द अननोन एंगल्स इन द फिगर गिवन x plus y equals to 90. हमें एक वैल्यू दे दी है x plus y equals to 90 और हमें बाकी एंगल्स फाइंड आउट करने हैं. सपोज जैसे हम b फिगर लेते हैं, b में हमारे पास क्या है, x और y का सम है 90 डिग्री. तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, आप इस ट्रायंगल को चूज कर लो, इसमें आपके पास दो एंगल्स गिवन है, y इज मिसिंग, तो हम y फाइंड कर लेंगे. y प्लस 45 प्लस 70 इक्वल्स टू 180. तो यहाँ से हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी 180 माइनस 115 यानी 65. तो y 65 आ गया. तो अब y 65 है तो आप x निकाल लोगे, x प्लस 65 इक्वल्स टू 90, x की वैल्यू आ जाएगी. फिर x की हेल्प से आप यहाँ पे z निकाल सकते हैं. ओके, सो इट्स वेरी इजी. You can try these sums on your own. Now we are coming to Pythagoras theorem. Very interesting and very important. So, draw a right triangle ABC of sides 3, 4 and 5 on a graph paper. हमने एक right angle triangle construct की. Then also draw squares on the three sides of the triangle. Find the area of each square by counting the number of small squares included in it. What do you find? आपके पास क्या है, एक ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल. तो आप देखेंगे कि एरिया ऑफ स्क्वायर ऑन ए बी इक्वल्स टू एरिया ऑफ स्क्वायर ऑन बी सी प्लस एरिया ऑफ स्क्वायर ऑन ए सी. जो ए बी के ऊपर स्क्वायर है उसका एरिया, और जो बी सी और ए सी के ऊपर स्क्वायर है उनका एरिया. जैसे आपने क्या लिया है, ए बी एंड सी. ओके, तो ए बी के ऊपर आपने स्क्वायर ड्रॉ किया, इसका एरिया. बी सी के ऊपर आपने स्क्वायर ड्रॉ किया, इसका एरिया. इसके ऊपर आपने स्क्वायर ड्रॉ किया, इसका एरिया. तो क्या आएगा आपके पास, ए बी स्क्वायर इक्वल्स टू बी सी स्क्वायर प्लस ए सी स्क्वायर. यानी सी स्क्वायर इक्वल्स टू, हमने सपोज कर लिया सी स्क्वायर इक्वल्स टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. द लेग्स आर द टू साइड्स बेस एंड पेंडिकुलर दैट फॉर्म द राइट एंगल. एज आई टोल्ड यू, अभी हमने पीछे किया था कि राइट एंगल के जो अपोजिट होगी साइड वो क्या होगी, हाइपोटेन्यूज. और जो बाकी दोनों होंगे उनको हम लेग्स बोल सकते हैं या फिर बेस एंड परपेंडिकुलर. ओके, तो ये हमेशा याद रखना कि हाइपोटेन्यूज इज द लॉन्गेस्ट साइड ऑफ द राइट एंगल ट्राइंगल. और जो भी हाइपोटेन्यूज की लेंथ है उसका स्क्वायर, यहाँ पे सी है तो सी स्क्वायर इक्वल्स टू ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. ओके, सो इन अदर वर्ड्स, इन द राइट एंगल ट्राइंगल द स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेन्यूज is equal to the sum of the squares of the other two sides. जैसे यहाँ पे इन्होंने स्क्वायर शो किया हुआ है, एज आई टोल्ड यू, ये राइट एंगल ट्राइंगल लेके इन्होंने स्क्वायर बनाए हैं और फिर इसका एरिया कैलकुलेट किया. सो कॉरोलरी वन मीन्स प्रॉपर्टी, इन अ राइट ट्राइंगल द हाइपोटेन्यूज इज द लॉन्गेस्ट साइड, हाइपोटेन्यूज हमेशा सबसे बड़ी साइड होगी. And number two, of all the line segments that can be drawn to a given line from a point not lying on it, the perpendicular line segment is the shortest. ये आपको अभी समझाना पड़ेगा कि कोई भी लाइन आप लेते हैं. ओके, आपने एक पॉइंट लिया, यहाँ से आप डिस्टेंस फाइंड कर रहे हैं उस पॉइंट की, लेकिन जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी ना, दैट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, जो स्ट्रेट होगी.
That would be the shortest distance. Okay. So let L be the line and O a point not lying on it. Let OA be the perpendicular line segment from O to L, and OB be any other line segment from O to L. Let's see. Here it is given. As I told you कि हमने एक line ली है, L line ली है हमने, जैसे ये L line ली है और O point ले लिया, और O से हमने A perpendicular distance ली है और OB is the other distance. तो जब आप मेजर करेंगे OA को तो आप देखेंगे that would be the shortest. ओके तो ये हमारी क्या बन गई, एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गई. तो पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग OB स्क्वायर इक्वल्स टू OA स्क्वायर प्लस AB स्क्वायर, यानी OA की लेंथ OB से कम होगी. ओके और AB की भी जो लेंथ है वो OB से कम होगी. राइट सो दिस इज ट्रू फॉर ऑल पॉइंट्स बी अदर देन ए ऑन द एल. सो ये आपको याद रखना है, कोई भी लाइन के ऊपर पेंडिकुलर डिस्टेंस है किसी पॉइंट से तो दैट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, बाकी जो डिस्टेंस आएंगी वो उससे बड़ी ही आएंगी. फाइन. नाउ कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस. अभी एज आई टोल्ड यू पाइथागोरस में क्या है, हाइपोटेन्यूज स्क्वायर इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ अदर टू साइड्स. अब हम बात करते हैं उल्टा, यानी सपोज कंसिडर द स्टेटमेंट एवरी मैन इज एन एनिमल. दिस इज अ ट्रू स्टेटमेंट. द कन्वर्स ऑफ दिस स्टेटमेंट इज एवरी एनिमल इज अ मैन. दैट इज नॉट ट्रू. सो we therefore find that if a certain statement is true, it is not necessary that the reverse or converse is also true. अब ये नहीं कि हर एक जो statement है उसका converse भी true होगा. So let us see if the converse of Pythagoras theorem is true. यानी if in a triangle अगर कोई एक side का square दोनों other sides के square के sum के equal है तो क्या वो right angle triangle है, हमें ये चेक करना है. सो टू प्रूव द कन्वर्स कंस्ट्रक्ट द फॉलोइंग ट्रायंगल वेयर द प्रॉपर्टी दिस इज सेटिस्फाइड. हमने एक ऐसी ट्रायंगल्स ले ली जिसमें ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई कर रही है. जैसे हमने 3, 4, 5 लिया तो हमारे पास आ गया 5² = 3² + 4² ओके. ऐसे ही हमने एक और एग्जाम्पल लिया 2.5, 6 and 6.5. तो 6.5 का स्क्वायर इन दोनों के स्क्वायर के इक्वल आ रहा है. तो जब हमने चेक किया उस ट्रायंगल का एंगल, यू विल फाइंड दैट इन ईच केस वन एंगल इज 90 डिग्री. तो दिस इज अ राइट ट्रायंगल विद द राइट एंगल एट सी, यानी कन्वर्स इज आल्सो ट्रू. अगर कोई एक एंगल 90 डिग्री है तो एक साइड का यानी हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर है वो बाकी साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होगा. ओके एंड इफ इट इज गिवन कि कोई एक साइड का स्क्वायर बाकी टू साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल है तो ऑफ कोर्स वन एंगल वुड बी 90 डिग्री. राइट सो कन्वर्स ऑफ पाइथागोरस इज आल्सो ट्रू. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट Pythagorean triplet. So, three positive integer a, b, c taken in this order are called Pythagorean triplet. जैसे कि नाम से Pythagorean triplet. Triplet means जो तीन number. तीन number जो Pythagoras theorem को satisfy करें, उस relation को satisfy करें, that is called Pythagorean triplet. यानी सपोज आपके पास तीन नंबर दे दिए 3, 4, 5, ये चेक करो ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है या नहीं है. तो आप क्या करोगे, इसमें पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई कर दोगे. यानी हाईएस्ट नंबर जो है वो 5 है तो 5 का स्क्वायर 3² + 4² यानी इट इज पाइथागोरियन ट्रिपलेट. ऐसे ही 7, 24, 25 को चेक करेंगे इट इज ऑल्सो. ऐसे ही 5, 12, 13 को चेक करेंगे इट इज ऑल्सो. राइट आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ फॉर्मिंग पाइथागोरियन ट्रिपल्स. अब हम क्या करेंगे, तीन नंबर ऐसे बनाएंगे जो पाइथागोरियन ट्रिपल्स बने.
So here is a method of forming Pythagorean triples. Consider any two integers u and v, and one is bigger than other, u is bigger than v. So three numbers कौन से बनेंगे? एक बनेगा u square minus v square, एक बनेगा u square plus v square, और एक होगा 2uv. So let us check. For example, u 3 and v 2 है. तो एक नंबर क्या बनेगा? u square minus v square, यानी 3 square 9 minus 4, एक नंबर आ गया 5. एक आ जाएगा 2uv, यानी 2 into 3 into 2, यानी 12. Okay? और एक आ जाएगा हमारे पास u square plus v square, यानी 9 plus 4, यानी 13. तो ये जो 3 नंबर्स आए हैं, they are forming Pythagorean triples. Okay? So, next is u 7 v 3. ठीक है? तो एक नंबर क्या होगा? u square minus v square. एक होगा 2uv, यानी 42. एक होगा u square plus v square, यानी 58. तो ये भी क्या बनाएंगे? Pythagorean triples. तो आपको याद रखना है, दो इंटीजर की हेल्प से हम Pythagorean triple कैसे बना सकते हैं? उनके स्क्वायर का सम, उनके स्क्वायर का डिफरेंस एंड डबल ऑफ देयर प्रोडक्ट. ओके, नाउ एग्जांपल्स. एग्जांपल 1, द हाइपोटेन्यूज ऑफ अ राइट ट्रायंगल इज 34 इफ वन ऑफ द अदर साइड इज 30. फाइंड द थर्ड साइड. क्लियरली गिवन है हाइपोटेन्यूज 34 है और एक साइड 30 है. तो ऑफ कोर्स हम क्या लगाएंगे? पाइथागोरस थ्योरम. सो पाइथागोरस थ्योरम अकॉर्डिंग टू दिस 34 स्क्वायर इक्वल्स टू 30 स्क्वायर. जो थर्ड साइड हमें फाइंड करनी है, लेट इट बी एक्स, या फिर उसकी जो नेमिंग है आप नेमिंग दे सकते हैं. यहाँ पे इन्होंने बी सी लिया है तो बी सी स्क्वायर. नाउ 34 स्क्वायर सॉल्व कर लेंगे, 1156, ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, माइनस 900, दैट इज 256. और 256 किसका स्क्वायर होता है? 16 का. तो BC की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास? 16 सेंटीमीटर. आई होप इट्स क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 2, द लेंथ ऑफ साइड्स ऑफ टू ट्रायंगल्स आर गिवन, चेक टू सी इफ दे आर राइट ट्रायंगल्स. हमें चेक करना है ये राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं या नहीं है. सो ए पार्ट 3.5, 6 एंड 8. सबसे बड़ा 8, 8 का स्क्वायर कर दोगे आप 64. अब इन दोनों का स्क्वायर ले लोगे, उसका सम, 3.5 का स्क्वायर 12.25 प्लस 36, इट इज 48.25. सो दीज आर नॉट इक्वल, सो ट्रायंगल इज नॉट अ राइट ट्रायंगल. ऐसे हमने लिया 4, 7.5 एंड 8.5. 8.5 इज द हाइपोटन्यूज, मतलब उसको हाइपोटन्यूज कंसिडर करेंगे, सबसे बड़ा है. तो 8.5 का स्क्वायर 4 स्क्वायर प्लस 7.5 स्क्वायर, दैट इज 72.25, और दिस इज ऑल्सो 72.25, सो बोथ आर सेम, सो द ट्रायंगल इज अ राइट ट्रायंगल. ओके, सो दिस इज दिस क्वेश्चन वी हैव डन बाय कन्वर्स ऑफ Pythagoras theorem. Now, third question, example 3. A pole 13 meter high stands 12 meter away from a building which is 18 meter high. एक building है 18 meter high, उससे एक pole है 12 meter की distance पे, और pole की height given है 13 meter. ऐसे building है, pole है, ये pole है और ये building है. Right? Find the distance between the top of the pole and the top of the building. हमें इन दोनों के टॉप के बीच की डिस्टेंस निकालनी है. यानी हम क्या करेंगे? इसको ऐसे ज्वाइन कर देंगे. ओके, सो इट इज 13, इट इज 18. तो ये जो रिमेनिंग है, ये हमारे पास देखो, ये क्या बन गई? एक राइट एंगल ट्रायंगल. ये क्या, ये कितना है? 5, बिकॉज टोटल इज 18, दिस इज 13, सो 18 माइनस 13, दिस इज 5. और नीचे ये बेस सेम है 12, तो हम क्या करेंगे? ए ई सी ट्रायंगल ले लेंगे और इसमें हम लगा देंगे पाइथागोरस. ए सी स्क्वायर इक्वल्स टू ए ई स्क्वायर प्लस ई सी स्क्वायर.
So that is 13. So AC is 13. So distance from the top of the building to the top of the pole is 13 meter, right? So concept highlight, a triangle cannot have more than one obtuse or right angle. The exterior angle of a triangle obtained by producing one of the side is equal to sum of the interior opposite angle, and the exterior angle of a triangle obtained by producing one of the side is greater than the either of the interior opposite angle. So now exercise 7.3, based on such type of question, you can try these sums. So mental mass sum question given over here, you can try on your own. Now we are coming to MCQ. Take the correct option. The first one, a triangle having two sides equal is called isosceles triangle, right? The second one, if one angle of right triangle is 60 degree, then the other angles are right angle triangle hai. So ek angle to hume given hai 60 aur ek ho jayega 90. So aap third angle find kar lenge, 180 minus 150 yani 30. So aapke paas kya aa jayenge, 30 and 90 A part, right? The third one, which of the following is a Pythagorean triplet? आपने check करना है कौन सा इसमें Pythagorean triplet बना रहा है. जैसे first है 8 square यानि 64, ये क्या बनेगा 36 plus 49, is it 64? No, तो ये नहीं बनाएगा. Similarly we will check for B and for C, okay? Then fourth one, in a triangle PQR, right angle at Q, if PQ is 8 and PR is 17, then QR, angle Q 90 degree hai, hamare paas length given hai PQ ki 8 aur PR yani hypotenuse given hai 17, hame RQ nikalna hai, to 17 square equals to 8 square plus QR square, आप निकाल लेंगे 289 minus 64 करके, then you can find out. Now the fifth one, two angles of a triangle are complementary, यानि उन दोनों का सम क्या है 90, तो third angle is, that is also 90, okay, so A part. Now the sixth one, if the angles of a triangle are in the ratio 2 is to 3 is to 4, then the smallest angle, तो आप क्या लेंगे 2x plus 3x plus 4x equals to 180, यानि 9x equals to 180, तो x कितना आ जाएगा 20, तो angles क्या आ जाएंगे 40, 60 and 80, so what is the smallest, that is B, okay? Then 7th, equal angles of isosceles right triangle are, अब isosceles triangle है और right angle है, यानि एक angle 90 है, बाकी दोनों angle equal है, तो हमें equal angle find करने हैं, यानि 90 plus x equal to 180, यानि 2x equals to 90, तो x कितना आ जाएगा 45. ऐसे 8th and 9th question है, you can try these one. The 10th one, analyze error. Mia was solving a problem as given below to find the value of angle ABC. एक problem given है and one child is solving that problem. तो उसने ऐसे solve किया है 2x minus 65 equals to 125. Okay? तो हमें check करना है इसमें क्या error है. So, what is the error? It is given 2x minus 65 equals to 125. Is it right? 125 हमारा exterior angle है. तो ये क्या हो जाएगा हमारा? इन दोनों के sum के equal. तो this is wrong. यहाँ पे आएगा 2x plus 65. तो ऐसे आप इसको correct करेंगे. Right? And some assertion and reasoning given over here. You can try on your own. So go through this chapter. Any problem, we can discuss it. I hope you understood this chapter. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.